हाय एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ए आर टेक इंडिया पे आपका स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं गेमिंग पीसी बिल्ड, वो भी RTX 3060 के साथ इंटेल नई जनरेशन, वो भी 13 जेन। यस, i5 30 जेन लेके आए हैं 13600K वाला। तो वीडियो में बने रहिए बेंचमार्क देखने के लिए, और नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें भाइयों। आपका सपोर्ट बहुत ज़्यादा चाहिए मुझे। मेरे पास अभी सब्सक्राइबर नहीं है, तो जल्दी से जल्दी वीडियो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो पे बने रहिए। तो इसमें हमने लिया इंटेल कोर i5 13600K, जिसमें 14 कोर और 20 थ्रेड है, जो i7 12 जेन के बराबर की परफॉर्मेंस दे रहा है अभी। और इसके साथ में हमने लिया है मदरबोर्ड MSI का मैग B660M मोटर वाईफाई DDR4 वाला। ये मस्त मदरबोर्ड है, इसमें सारे पोर्ट्स वगैरह भी अवेलेबल है। और MSI का मैग लिक्विड कूलर लिया है C240, जो हमारे प्रोसेसर को चिल्ड रखेगा, क्योंकि उसमें अभी हेवी टास्क करेंगे तो वो सारा गर्म हो जाएगा। और कॉर्सर के लिए हमने 8 GB की 2 रैम स्टिक 8 GB वाली, जो ऐसे चमकती रहेगी अपने कैबिनेट में। और MSI का 3060 RTX 12 GB वाला VRAM है इसमें, और इसकी प्राइस भी बहुत अच्छी है। और ये 2K लेवल की गेमिंग अच्छे से कराएगा। सैमसंग की SSD ली है 500 GB वाली M.2, और उसके साथ हमने एक और हार्ड डिस्क भी ली है। इसमें हम विंडो इंस्टॉल करेंगे, और रीड एंड राइट स्पीड आप देख ही सकते हैं। और इसमें ये हार्ड डिस्क एक्स्ट्रा ली है, जिसमें हम कोई डाटा वगैरह स्टोर कर पाएंगे। 7200 RPM वाली है 1 TB की हार्ड ड्राइव। और डीप कूल का 80+ गोल्ड सर्टिफाइड 750 वाट का SMPS लिया हमने। इसमें सारे पोर्ट्स वगैरह आप देख सकते हो। और कैबिनेट में हमने लिया है एंटेक NX410 कैबिनेट। इसमें फ़ैन लग सकते हैं, आगे भी पीछे भी ऊपर भी, और सारे पोर्ट्स वगैरह आराम से सेट कर सकते हैं। और ऊपर जाली भी दी हुई है स्विच के साथ। और जो साइड पैनल है उसको हम ओपन कर सकते हैं, ग्लास वाला आएगा जिसमें। ADATA XPG का कीबोर्ड लिया हमने, जिसमें 8 GB है। और कि अपने PC से हम एडजस्ट भी कर सकते हैं 8 GB को इसमें। और लॉजिटेक का G102, ये भी 8 GB वाला ही माउस है, और गेमिंग माउस है, जिसमें गेमिंग करेंगे तो बहुत ही स्मूथ चलेगा। और हमने लिया है सैमसंग ओडिसी वाला G5 27 इंच वाला 2K मॉनिटर है ये, 144 हर्ट्स वाला, 1 मिलीसेकेंड रिस्पॉन्स है इसका। और कर्व ग्लास है ये पूरा, तो गेमिंग करने में मज़ा आएगा। और ये पोर्ट्स वगैरह इसमें जो HDMI USB ऑडियो ऑक्स केबल वगैरह सब लगा के हम एडजस्ट कर सकते हैं इसको ऊपर नीचे इस तरह। और ये है सारी कॉस्टिंग 148,570, 1,48,540 रुपये में ये पड़ रहा है। इसमें ये सारे कंपोनेंट है, इसकी प्राइजेस है मॉडेक्स की साइट पे जाके आप ले सकते हैं आराम से। और अगर आपको कुछ सवाल जवाब भी करना हो तो आप आराम से मॉडेक्स की साइट से डायरेक्ट को व्हाट्सएप नंबर पे भी इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो। ये सारा कंपोनेंट्स हमने लेटेस्ट जेन के हिसाब से लिए। आपको कैसे लगे शेयर ज़रूर करें। यस यस यस, मुझे पता है आपको गेमिंग बेंचमार्क देखना है, तो वीडियो में बने रहिए। अभी दिखाते हैं आपको गेमिंग बेंचमार्क, और लास्ट में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा ये। Oh man, you need some headphones, bro. You know I said just say son. You know I said just.
Jesse. You know I said Jesse. You so funny, boy. You know I said Jesse. You know I said Jesse. Oh, man, you need some headphones, bro. You know I said Jesse. You know I said Jesse. तो कैसा लगा ये गेमिंग पीसी बिल्ड और गेमिंग बेंचमार्क, आई होप आपको पसंद आया होगा। तो इसके सारे लिंक्स वगैरह मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आपको अच्छा लगे तो आप जाके बाय कर सकते हैं। नई जनरेशन है और उसके हिसाब से गेमिंग भी और स्ट्रीमिंग और एडिटिंग तीनों कराएगा, वो भी धाड़ फाड़। और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है मुझे भाइयों। प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल यार, और थैंक यू। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।